एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज़ डॉक्टर सिमरन। एज़ यू नो, मैं अभी स्टार्टिंग से अपनी सीरीज़ मैंने जो स्टार्ट करी थी होम्योपैथिक में एक मेडिसिन, मतलब बहुत सारा एक प्रॉपर सिम्टम के लिए मैंने एक मेडिसिन बताई थी आपको। और उस सीरीज़ में मैंने 3 to 4 मेडिसिन आपको बताई थी फ्रेंड्स। उसके बाद बहुत गैप आ गया है बिकॉज मैं थोड़ा बिजी थी और मैं कर नहीं पाई। लेकिन अभी आपको रेगुलर मेरे वीडियोस मिलेंगे और आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मेरे वीडियोस से ले सकते हैं। तो जैसे मैंने सबसे पहले बच्चों के लिए सीरीज़ स्टार्ट करी थी, उसमें मैंने आपको 3 to 4 मेडिसिन बताई थी। तो आज उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए एक और मेडिसिन मैं आपके लिए लेके आई हूँ। उसके सिम्टम्स, मेन सिम्टम जो है वो मैं आपको बता दे रही हूँ। जो बच्चे होते हैं जिनमें टीथिंग आने के बाद या 1 to 2 ईयर के बाद, जब बच्चे के अंदर ग्राइंडिंग ऑफ टीथ का एक सिम्टम आता है कि अगर आप बच्चे के पास सो रहे हैं तो आप सुन सकते हैं कि नाइट में या डे टाइम में बच्चा जो है वो अपने दांत किटकिटाता है और उसकी आवाज़ आपको सुनाई देती है। ये एक बहुत ही की सिम्टम है दोस्तों इस रेमेडी का जो मैं आपको बता रही हूँ। और इसके अंदर जो बच्चे इस तरह की जिनके अंदर ये सिम्टम रहता है, वो बच्चे वेट भी गेन नहीं करते हैं। अगर आप उनको देखेंगे ध्यान से तो आप वो लोग वेट भी गेन नहीं करते हैं ज़्यादा। और आपने कॉमन लैंग्वेज में सुना होगा, कई लोग ये भी बोलते हैं कि इसके पेट में कीड़े हैं या इस वजह से ये वेट गेन नहीं कर पा रहा है। और बच्चों के अगर आप देखेंगे चीक्स पे उनके वाइट वाइट थोड़ा सा डिस्कलरेशन हो जाता है, स्पॉट टाइप हो जाते हैं। तो अगर वो लोग बोलते हैं कैल्शियम की वजह से है, तो वो जिस भी वजह से है दोस्तों, लेकिन ये जो होम्योपैथिक का कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम इस मेडिसिन का है, जिसका नाम मैं आपको बता रही हूँ सीना, CINA सीना। और ये 30 पोटेंसी में लेना है दोस्तों आपको। तो इसका मैं पूरा जो स्पेल है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी आपको। और ये मस्ट है मेडिसिन है, आप लोग प्लीज़ अपने पास रखिएगा जिनके भी इस तरह के बच्चों को प्रॉब्लम है। और इससे आप देखेंगे कि इसको 1 to 2 ड्रॉप अगर आप देते हैं एक बारी में और उसको रिपीटेडली 2 और 3 डेज़ के बाद उसको रिपीटेडली देते रहते हैं, तो आप 15 और 20 डेज़ के अंदर ही आप अपने बच्चे के अंदर बहुत इम्प्रूवमेंट देखेंगे। और इस तरह के जो सिम्टम है ये नहीं रहेगा। और बच्चे का जो उन लोगों को जो रहता है कि उनके पेट में कीड़े हैं या कुछ भी है जिसकी वजह से उनको खाना पीना लग नहीं रहा है, तो ये प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी। तो ये मेडिसिन बहुत ही अच्छी है और ये बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को दे रही हूँ। तो प्लीज़ आप लोग सभी जिनके ये प्रॉब्लम है अपने पास रखें, अपने जानने वालों को ये इन्फॉर्मेशन दें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले वीडियोस जो हैं वो मैं बहुत ही अच्छे और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव आप लोगों के लिए लेके आने वाली हूँ, जिससे आप लोगों को बहुत ही मदद मिलेगी। तो आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और इसी तरह मेरे नए वीडियोस देखते रहें। हाँ, एक और बात मैं व्यूअर्स आपको बताना चाह रही हूँ कि मेरा कंसल्टेशन भी रहता है ऑनलाइन। अगर किसी को जो सीरीज़ के अलावा किसी को और भी किसी तरह की कोई प्रॉब्लम है और कोई मुझसे ऑनलाइन कंसल्ट करना चाहता है तो वो भी कर सकता है। उसके लिए मैं अपना नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी और उसके बाद वो पेइंग रहेगा दोस्तों। तो आप उसके मुझे कभी भी कॉल कर सकते हैं और किसी भी तरह का कंसल्टेशन ले सकते हैं। तो इसी तरह की जानकारी पाने के लिए आप मेरी वीडियो को देखते रहिए। थैंक यू। मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के बाय, टेक केयर।